हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है फोनिक साउंड्स ऑफ 3 लेटर वर्ड्स विथ वॉवेल ए एंड ई। लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम लेंगे एड एड फैमिली के वर्ड्स। लैड, सैड, पैड एंड मैड। ड्राइंग हमने इसलिए बनाई है ताकि बच्चों को वर्ड मीनिंग भी पता हो और उनके लिए इंटरेस्टिंग भी हो। एड फैमिली के वर्ड्स। बैग, टैग, वैग। वैग मतलब हिलाना, पूंछ हिलाना। यहाँ पे एक पपी वैगिंग कर रहा है, टेल वैगिंग कर रहा है। रैग। एट, क एट कैट, ब एट बैट, ह एट हैट, म एट मैट। नेक्स्ट है हमारा एम फैमिली। ज एम जैम, स एम सैम, सैम इज अ नेम, ड एम डैम, ह एम हैम। नेक्स्ट है एप फैमिली। क एप कैप, ट एप टैप, ग एप गैप। गैप हमने टीथ के बीच में लिखा है। म एप मैप। नेक्स्ट है हमारा एन फैमिली। क एन कैन, प एन पैन, फ एन फैन, म एन मैन। अब हम लेंगे ई, लेटर ई से रिलेटेड वर्ड्स। एड, एड फैमिली के वर्ड्स। ब एड बैड, र एड रेड, व एड वेड। अब एग फैमिली। लेग, बैग, कैग। नेक्स्ट है हमारा एन फैमिली। डैन, पेन, टेन, hen। नेक्स्ट एट फैमिली वर्ड्स। नेट, वेट एंड पेट। अब तक आपने देखा कि हमने 3 लेटर वर्ड्स रीड किए। अब हम 3 लेटर वर्ड से रिलेटेड सेंटेंस छोटे छोटे से बच्चों को रीड करवाएंगे, जिनसे उनकी रीडिंग स्किल बहुत अच्छी हो जाएगी। सबसे पहले ए अल्फाबेट से रिलेटेड। डैड इज अ मैन, पैट इज अ लेड, पैट हैज अ कैप, Sam is on a rag, Jam is in pan। नेक्स्ट है हमारा ई। ई से रिलेटेड है हमारे सारे सेंटेंस। Dave has a pet cat, a cat is on a bed, a hen is a vet, has Dave fed the cat, get the red pen। ये देखिए बहुत सिंपल सेंटेंस है जिससे बच्चों की रीडिंग